अरे मैं क्या बताऊं, मेरे पास थोड़ा समय नहीं है आज, तुम्हें पता ही नहीं क्या होने वाला है। अरे डायरेक्टर साहब आ रहे दुबई से, डायरेक्टर साहब आ रहे दुबई से। दिन का मेरा शूटिंग है, हम कुछ नहीं सोच सकते। अरे ऑस्कर मूवी के लिए मुझे सिर्फ नॉमिनेट किया पूरे सड़क से उठा के। अबे तू कितना चाटता है, चल फोन रख। अबे मानी का लड़का है तो क्या हुआ तू? अरे सब कुछ का रेडी हुआ कि नहीं हुआ? लाइट्स कैमरा एक्शन करना है। बड़े साल दुबई से सेक आ रहा है। सबका रेडी हो गया है। अरे मैं तुम्हें कितनी बार बोलती मेरे पास टाइम नहीं है। अभी ऑस्ट्रेलिया में जाऊंगा, अभी ऑस्ट्रेलिया में जाऊंगा, वॉरशिप खरीदूंगा। अरे इस 400 मेरे पास उतना समय का। अभी मैं फिल्म प्रोडक्शन करने के लिए जा रही ला। अभी अपने जमशेदपुर में है ना जो एक्टिंग के माहौर जो, अबे पुष्पा भाव का शूटिंग हो रही ला। अरे हुलाल से अभी तुमसे हम बाद में बात करती, ठीक है? अभी हम अपने बच्चों से बात करेगी और फिल्म के बारे में बात करेगी। तुम रख भोसड़ी के। अभी डायरेक्टर एक्टिंग अपने अंदर स्पॉट पुष्पा राज के जो शूटिंग चलती उसके बारे में कौन सी एक्टर का जुगाड़ करती तुम? कौन सी एक्टर है उसको आती ना एक्टिंग? पुष्पा राज झुकेगा नहीं मैं साली करने का। देखो मैं अभी बात बोलती, पहले रुको बे, तुमको बहुत जल्दी होती। पहले हम तुमको बात बोलती, ये पुष्पा राज का जो अभी ट्रेंडिंग चल रहा है ना, ऐसा एक्टिंग करने का। मैं पुष्पा राज झुकेगा नहीं साला, ऐसे एक्टिंग करने का। फिर ये तेरा डायलॉग मैं सऊदी अरब ले जाती और वहाँ प्रोडक्शन करती और माल कमाती, समझ दी? अभी तू एक्टिंग कर, ये वाली एक्टिंग कर। चलो लाइट कैमरा एक्शन। पुष्पा राज मैं हगेगा नहीं। अबे कहाँ से एक्टिंग लाया तू खोज के सस्ते में? ऐसे नहीं करती, ऐसे करती तो तुम दुबई जाके तुम कैसे नोट कमाती? तो कैसे करते फिर? अभी हम बताती तुमको। लाइट कैमरा एक्शन। अरे सर, अरे तुम कैसे एक्टिंग बोलती तुम? अरे तुम मेरा मुंह फोड़ देती, हम सऊदियों पर मुंह दिखाने लायक नहीं होती, सीधा एक्टिंग करती। अभी लास्ट वार्निंग देती, तुम अच्छा से एक्टिंग करती। कैमरा लाइट एक्शन। पुष्पा राज मैं मुतेगा नहीं। अरे किसको तुम लाती? तू हिलालुद्दीन को लाती। एक मौका सर, ये कर लेगा इस बार। अबे साले करना, 150 रुपया दिया था ना। लास्ट एक्टिंग करती, नहीं तो तुमको यूरिया हम खिला के मारती। कैमरा एक्शन। पुष्पा राज आगे क्या था? तू इतना क्यों हंसती? हाँ? अबे इसको इतना देर से समझा रहा है, ये कर नहीं पा रहा है। मतलब तुम कर लेती क्या? बुरा मान जाएगा, बुरा मान। अरे वो बुरा मान नहीं मानेगा, तू कर लेती तो बोल। हमको इतना टाइम नहीं है मेरे पास, इन्वेस्टमेंट करती हम। लाइट कैमरा एक्शन। हुलाल बीबी। पुष्पा क्या करती तुम? तुम भी एक्टिंग नहीं कर पाती? एक मौका और, मैं देखो इससे बढ़िया करता हूँ। इस बार बढ़िया करो। ऐसे अभी भी ऐसे पुष्पा राज में झुकेगा नहीं साली, ऐसे बोलने का। पुष्पा मैं साला मुतेगा नहीं। लल्ला हुल्लल खबीज, इस बार तेरे को बोलती मैं अच्छा से एक्टिंग करती, नहीं तो फिल्म से निकाल देती तुमको। अभी बहुत सारा पुष्पा का एक्टिंग करती तुम। अभी भी इस बार तो मैं साला कोस कर फाड़ दूंगा। चलो पुष्पा अबे भोसड़ी। कितना देर से तुम क्या करती? चप्पल घुमाती। अभी मेरा मूड खराब होती, तुमको दुबई ले जाके दे देती जी। शांति से तुम काम करती फिल्म प्रोडक्शन में। लाइट कैमरा एक्शन। पुष्पा साला सर्दी हो। हट इसको हटा दी मैं फिल्म से। अरे तुम दोनों को हटा दी मैं। अरे तुम दोनों को नहीं रखती, नहीं तो मेरा प्रोडक्शन सब। अभी तुमको एक एक्टिंग बताती पुष्पा की, वो जो फिल्म में ऐसे करके ऐसे नहीं चलती, ऐसे तू एक्टिंग करती। अभी हम उसको सिखाते, तुम ऐसा करती सिरवली वाली, और फिर
उधर गुंडा खड़ा होती। इधर से तुमको उधर से झुकने का नहीं, वो तुमको झुकाने का, लेकिन तुम झुकने का नहीं। तू तेरी झलक शर्फी नैना मदक बर्फी तेरी झलक शर्फी। पुष्पा मैं झुकेगा नहीं साला। क्या होती तुमको? पुष्पा का एक्टिंग करती कि नहीं? झुकेगा नहीं। पूरा तो टूट गई है, अब कितना झुकेगी? तुम लोगों से एक तो काम देती उसको झुकाने का, तुम लोगों से होती तो नहीं। उसको कितना झुकाएगी? और झुकाती, वो चलती जाती तुम लोगों से चलती झुकाती कैसे? का? उसको झुका दिए हम पूरा। और झुकाओ। तू तेरी झलक शर्फी नैना मदक बर्फी। अभी तू झुक गई ना, अभी तुम्हें हम दुबई लेके नहीं जाएगी। मैं झुकेगा नहीं साला। अब कितना झुकेगी? तू तो सूत गई है। अरे बाबा गजब का एक्टिंग करती तू। ये देख, ये नहीं झुकती, इसको झुकाती तू, इसको झुकाती तू। झुका, वाह वाह क्या झुकाती। अरे वो झुकती ही नहीं। अरे ये तो झुकती ही नहीं, इसको झुकाती झुकाती मांगता है। वाह गजब का एक्टिंग करती तू, गजब एकदम झुकाती। उठ जा उठ जा। अल्लाह बल्ला गजब का एक्टिंग करती तुम, एकदम एक्टिंग में जान झोंक देती तुम। अरे गजब, वाह अभी तक तुम क्या एक्टिंग करती है तुम। तुमको दुबई ले जाके तुमको वीडियो बनाती। अभी हम इधर देख रहा था कि हम दुबई से आती तो ऐसे ऐसे करती सब, मतलब पुष्पा नहीं झुकेगा पुष्पा, इसीलिए तुमको एक्टिंग में लेती है। गजब का तुम एक्टिंग करती, हम तुमको इनाम देती, तुमको पीछे ले जाके देती।